Hello, good afternoon. Now let us start with the topic basic human aspiration, continuous happiness and its fulfillment. This is a sixth topic in continuation of video lectures. Basic human aspiration, continuous happiness and its fulfillment. But before going through this topic, I want to throw light on, I want to remind you content of the module first, that was the basic human aspirations and their fulfillment through right understanding and resolution, all encompassing resolution for a human being, its details and solution of the problems in the light of resolution. तो ये जो पूरा का पूरा आप देख रहे हैं मॉड्यूल 1 का टॉपिक, इसको फॉर्मल तरीके से हम समझने जा रहे हैं इसके एक एक बिंदु को. तो इसका जो पहला पॉइंट है बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशन, तो लेट अस स्टार्ट टू वर्क विद दैट. हमने बहुत पहले ही आपसे कहा था, I have already stated that we have to study about the purpose of human life, and finally after a lot of discussion we came to know that purpose of human life, there are some focal points, just like purpose of life, human activities, human goal, these things are very central to this discussion. So here we will clear about these terms, human activity, human goal, purpose of life, etc. So finally we came to know that purpose of life is just to be happy. We need continuous happiness. We just thrown out so many dharmas, so many perceptions in society that jeevan sukh dukh ka sangam hai, sukh dukh aate jaate rehte hain, aise bahut sare vicharon ko rakha tha. But after discussion, after going through the content of human values, we came to know that throughout the life happiness is possible. Throughout the life we can be. There are not two facets of human life. कोई दो पक्ष नहीं है, ये सुख और दुख. There is not such type of pair. If you have right understanding, in that case, you can enjoy only happiness. Even if someone die, you will be able to understand the mystery of death. If you focus on the content of human value, you will be able to understand the death. You will be able to understand the birth of any person. You will be able to understand, or you will be able to control over your feelings. If you have right understanding, that you may then you may resolve so many problems of your life. You can determine about so many problems of your life, so many perceptions, so many wrong perceptions you may remove. So here we resolved the purpose of life is continuous happiness as the basic human aspiration. Continuous happiness is as the basic human aspiration. यानी कि दुनिया में किसी भी आदमी से आप पूछिए, किसी भी आदमी से पूछिए कि क्या वो खुश रहना चाहता है, आपको इसका विरोधी विचार नहीं मिलेगा. कोई भी आदमी नहीं कहेगा कि नहीं मैं दुखी रहना चाहता हूँ, बटेहाल रहना चाहता हूँ, बेहाल रहना चाहता हूँ, हताश रहना चाहता हूँ, निराश रहना चाहता हूँ. कोई भी आदमी नहीं कहेगा. ये बेसिक, ये बहुत आधारभूत फीलिंग है. और इस फीलिंग पे, इस एहसास पे, दिस इज टाइम वेरियंट, ये टाइम इनवेरियंट,
कंडीशन इनवेरिएंट, स्पेस इनवेरिएंट, इस पे देश काल परिस्थिति किसी का प्रभाव नहीं पड़ता। भूत भविष्य वर्तमान में हजार साल बाद भी किसी आदमी से पूछेंगे क्या तुम खुश रहना चाहते हो, कहेगा हाँ हमेशा खुश रहना चाहते हैं। हजार साल पहले के भी किसी आदमी से अगर आप पूछते कि तुम खुश रहना चाहते हो, कहेगा हाँ हम खुश रहना चाहते हैं। मतलब ये अमेरिका के आदमी से, तुम दक्षिण अफ्रीका के आदिवासियों से पूछो कि भाई तुम खुश रहना चाहते हो, कहेगा हम खुश रहना चाहते हैं। दैट मींस एवरीवन एस्पायर्स अबाउट कंटीन्यूअस हैप्पीनेस। दिस इज बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशन। यह आधारभूत मानवीय आकांक्षा क्या है? आधारभूत मानवीय आकांक्षा। हर व्यक्ति खुश रहना चाहता है। बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशन इज फॉर कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी ऑफ हैप्पीनेस। एस्पिरेशन फॉर फीलिंग ऑफ प्रॉस्पेरिटी इज इन फैक्ट पार्ट ऑफ दिस कंटिन्यूटी ऑफ हैप्पीनेस। हमने आपसे एक बात कही थी जब पढ़ाया था आपको सेकेंड सेमेस्टर में, तो हमने दो बातें कही थी। एक तो हमने दो चीजें बताई थी, एक तो बताया था आपको व्हाट इज हैप्पीनेस, व्हाट इज हैप्पीनेस। तो हैप्पीनेस के लिए हमने आपसे कहा था आई स्टेटेड दैट हैप्पीनेस इज स्टेट ऑफ लाइकिंग, स्टेट ऑफ लाइकिंग इन विच वी वांट टू लिव, इन विच वी वांट टू लिव। यानी खुशियां क्या है, हैप्पीनेस क्या है? हैप्पीनेस एक कंडीशन है, एक दशा है जिसमें हम जीना चाहते हैं। खुशी क्या है? एक ऐसी दशा है जिसमें हम जीना चाहते हैं। आई फील हैप्पीनेस। हम व्यवस्था में रहते हैं, आराम में रहते हैं, किसी तरह का कोई द्वंद नहीं, किसी तरह का कोई विरोधाभास नहीं, किसी तरह की हताशा नहीं, किसी तरह की निराशा नहीं, किसी तरह की उत्तेजना नहीं, आराम में बिल्कुल पड़े हुए, आराम की स्थिति, चैतन्यता की स्थिति में बिल्कुल हम हैं। तो ये हमारी हैप्पीनेस है। और जब बात अनहैप्पीनेस की हुई थी, व्हाट इज अनहैप्पीनेस, अनहैप्पीनेस, तो मैंने कहा था कि अनहैप्पीनेस इज अ स्टेट, स्टेट इन विच आई डोंट वांट टू लिव। एक ऐसी दशा हम जिसमें जीना नहीं चाहते। एट वन अनदर टर्म वाज देयर आल्सो कि व्हाट इज प्रॉस्पेरिटी, प्रॉस्पेरिटी समृद्धि क्या है? हमने आपको बताया था रिचनेस क्या है, रिचनेस की कोई सीमा नहीं है, अमीरी की कोई सीमा नहीं है। ये आपको 1000 कपड़े में काम चल जाएगा कि 500 चप्पल में काम चलेगा कि 100 कमरे वाले बिल्डिंग में काम चलेगा, इसकी कोई सीमा नहीं है। एक जमाने में हम लोगों ने इतिहास में सुना है कि कोई स्वर्ग की सीढ़ियां बनाने लगा, कोई सीमा नहीं है धन धनी, लेकिन समृद्ध होने की सीमा है। समृद्धि क्या है, प्रॉस्पेरिटी क्या है? एबिलिटी ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ, आप समृद्ध हो सकते हैं अवेलेबिलिटी ऑफ रिक्वायर्ड फिजिकल फैसिलिटीज, फिजिकल फैसिलिटीज यानी जितनी हमको भौतिक सुविधाएं जरूरी है जीवन में ठीक से जीने के लिए, रोटी कपड़ा मकान गाड़ी घोड़ा, जितने से हमारा काम चल जाए, जीवन का निर्वाह हो जाए, हमारे संबंधियों के जीवन का निर्वाह हो जाए, घर में इतना अनाज चाहिए कि भाई हमारा हम भी भूखे न रहे, कोई मेहमान आ जाए वो भी भूखा न रहे, इतना कपड़ा चाहिए कि हमारे शरीर की सुरक्षा हो पाए, कोई हमारे पास आ जाए तो उसको भी हम दे पाए भाई वो भी सुरक्षित रहे, घर इतना चाहिए कि हम भी आराम से रह ले, मेहमान भी आ जाए 2-4 आदमी 6 आदमी तो हम उसका उपयोग कर लें, 6 से ज्यादा आदमी आ गए तो हमारे हमारा कोष इतना समृद्ध हो कि उसके भी जो 5-6 आदमी के लिए अलग वस्तु है उसका उपयोग कर लें। जब संबंध का भाव रहेगा तो उपयोग करते ही हैं। आजकल टेंट हाउस में सामान मिलता है, एक जमाने में सबके दरवाजे पर से खटिया उठाई जाती थी, सबके घर से बेडशीट मांगा जाता था, तकिया मांगा जाता था, बर्तन मांगा जाता था, बारात आती थी उसके निर्वाह के लिए कोई ऐसा टेंट हाउस तो होता नहीं था। आम आम के पेड़ के नीचे लोग आराम से वहीं खटिया वटिया बिछा के रहते थे, तम्बू कनाट डाल के वहीं बाग बगीचे में, एक ऐसी जिंदगी वाला, पीपल वर वेरी हैप्पी, सबकी जरूरत पूरी हो रही थी। तो व्हाट इज आवर एस्पिरेशंस अबाउट आवर फिजिकल फैसिलिटीज। हम प्रॉस्पर होना चाहते हैं कि हमारी भौतिक आवश्यकताएं पूरा हो जाए। भाई कोई भी नहीं चाहेगा कि आपको दिल्ली जाना है तो आप पैदल और साइकिल से जाइए, बैलगाड़ी से जाइए, आप इतना कमाइए कि आप दिल्ली का टिकट कटवा के दिल्ली जा सकें, इमरजेंसी हो तो जहाज इतना पैसा कमाइए कि जहाज से भी आप दिल्ली जा सकें, ये कोई फिजूल खर्ची नहीं है, ये तो आपकी आवश्यकता है, यह आपकी आवश्यकता है। तो हम यहाँ क्या कर रहे हैं, यही जो हैप्पीनेस की कंडीशन है,
प्रॉस्पेरिटी की कंडीशन है, ये हम चाहते हैं कि हमारी समृद्धि बनी रहे निरंतर और हम निरंतर खुश रहें, तो वास्तव में ये निरंतर समृद्धि है, ये भी कंटीन्यूअस हैप्पीनेस का ही पार्ट है। आपका भाई आपसे बहुत प्यार करे, आपके और आपके भाई के बीच में कोई झगड़ा ना हो, लेकिन क्या हो, शाम का खाना ना हो, सोने का बिस्तर ना हो, तो आप सुखी होंगे कि दुखी होंगे? भाई संबंध में तो फीलिंग है लेकिन शरीर की सुरक्षा नहीं है, जाहिर सी बात है दुखी होंगे। That means prosperity is also part of happiness. Prosperity is also part of basic human aspiration. समृद्धि आधारभूत मानवीय आकांक्षाओं का हिस्सा है। तो जो पहली आपसे महत्वपूर्ण बात करनी है वो है basic human aspiration is for continuity of happiness. आधारभूत मानवीय आकांक्षा सुख की निरंतरता है। Aspiration for feeling of prosperity क्या है, समृद्धि की भावना क्या है, आकांक्षा क्या है, इज इन फैक्ट पार्ट ऑफ दिस कंटिन्यूटी ऑफ हैप्पीनेस। समृद्धि की भावना भी, भौतिक सुविधाओं की भावना भी, अगर वस्तुतः तथ्यपरक रूप से हम देखें तो इसी खुशी का, इसी एस्पिरेशन ऑफ हैप्पीनेस का हिस्सा है, वो इससे जुड़ा नहीं है। हम अपने शरीर को अपने आप से, अपने सेल्फ से जुदा करके नहीं देख रहे हैं, हम खुद इस शरीर में रहते हैं, तो इसको हम जब अपने आप को इस शरीर से अलग कर देंगे तो इसके साथ अस्तित्व में रहेंगे नहीं, फिर हमारी आइडेंटिटी ही गायब हो जाएगी। हम इस शरीर से जुदा कब होते हैं, जब मर जाते हैं, जब हम इस शरीर में जीना छोड़ देते हैं। जब मैं हूँ इसका मतलब है कि मेरा शरीर मेरे साथ है, अगर मेरे साथ मेरा शरीर नहीं है मतलब मैं नहीं हूँ। तो मेरी खुशी भी तभी है जब मेरा शरीर सुखी है, मेरा शरीर आराम है, मेरा शरीर स्वस्थ है, स्वम स्थित है, मेरे नियंत्रण में है, मेरी बात मानता है, मेरे संदेशों को समझता है, मेरे अधिकार के लिए वो सारे काम करता है जो मैं चाहता हूँ, तब मैं खुश हूँ। तो पहली आधारभूत बात ये हुई कि कंटिन्यूअस हैप्पीनेस ही कि बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशन इज टू बी कंटिन्यूअली हैप्पी एंड बी कंटिन्यूअली प्रॉस्परस अपने जिंदगी में। तो हमको एक तो इसकी तैयारी करनी है, अपनी अंडरस्टैंडिंग, अपनी समझदारी विकसित करनी है। दूसरी बात जो महत्वपूर्ण है कि अब ये तो हो गया कि हैप्पीनेस और प्रॉस्पेरिटी ये कंटिन्यूअसली हमको चाहिए, एंड बोथ ऑफ देम आर इंटीग्रेटेड पार्ट ऑफ ईच अदर, दोनों के दूसरे से अलग करके हम नहीं देख सकते, अलग करेंगे तो हम सुख को ठीक ठीक समझ नहीं पाएंगे। ठीक, अब दिस इज फुलफिल्ड बाय इंश्योरिंग राइट अंडरस्टैंडिंग, राइट फीलिंग एंड राइट थॉट। अब आप देखिए जो हैप्पीनेस है ये तो सेल्फ की स्थिति है, सेल्फ में होती है, और अब हम क्या कह रहे हैं कि अगर हम चाहते हैं कि खुश रहें, चाहते हैं प्रॉस्परस रहें, तो हमको इंश्योर करना होगा कि जो खुश रहने के लिए जरूरी चीजें हैं, जो नीड है वो भी पूरी हो, और जो प्रॉस्परस रहने के लिए, समृद्धि के लिए जरूरी है वो भी जरूरतें पूरी हो। तो इसके लिए हमको क्या चाहिए, सुखी और समृद्ध होने के लिए वी नीड राइट अंडरस्टैंडिंग, हमें क्या चाहिए, हमें सही समझ चाहिए, राइट अंडरस्टैंडिंग। राइट अंडरस्टैंडिंग किसके बारे में, राइट अंडरस्टैंडिंग चाहिए हमको उन भावों के बारे में, उन फीलिंग्स के बारे में सही समझ चाहिए जिसका हम दूसरे के साथ निर्वाह करते हैं। कितनी बार हम कहते हैं घर में, तुम मुझे समझ नहीं रहे हो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुम्हारी कितनी परवाह करता हूँ, तुम मुझे समझ नहीं रहे हो, तुम मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हो, मुझसे इतना झगड़ा क्यों करते हो। यानी कि हम किस चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं, राइट फीलिंग की बात कर रहे हैं कि मैं तो तुमको प्रेम या सहयोग की फीलिंग देना चाहता हूँ लेकिन तुम समझ नहीं पा रहे हो, इसलिए तुम मुझे नहीं दे पा रहे हो, जिससे मैं दुखी हूँ और तुम भी दुखी हो। तो अगर सही समझ हो जाए तो सही भाव की शेयरिंग हो जाएगी, और सही भाव की शेयरिंग हो जाएगी तो मन खुश हो जाएगा। भाई आप भी सहयोग कर रहे हैं और जिसके साथ कर रहे हैं वो भी आपके साथ कर रहा है, दोनों खुश। आप सहयोग कर रहे हैं, कोई आपका विरोध कर रहा है, आप दुखी हो जाएंगे क्योंकि आपको सही भाव नहीं मिल पा रहा है। कई बार आप कह भी देते हैं कहा हो और भाव नहीं मिल रहा, भाव नहीं दे रहे हैं, मतलब जिस फीलिंग की मुझे ज़रूरत है वो फीलिंग आपसे नहीं मिल पा रही है। जैसे मैंने आपको नमस्ते किया, यानी कि रेस्पेक्ट की फीलिंग एक्सचेंज की, पर आपने उधर से नहीं दिया। आप ऐसे देखिए, मैं टीचर हूँ तो मैं कॉलेज में आता हूँ तो सुबह सुबह बच्चों को देखता हूँ, गुड मॉर्निंग कहते हैं मोस्टली, नए बच्चे आते हैं वो भी गुड मॉर्निंग कहते हैं, जो नहीं कहते वो इसलिए गुड मॉर्निंग नहीं कहते, वो संकोच में पड़ जाते हैं एक अजनबी आदमी के साथ हाउ टू इंटरेक्ट, एक अजनबी शिक्षक को कैसे नमस्ते करें, तो मन में सम्मान होते हुए भी फीलिंग को एक्सचेंज नहीं कर पाते। लेकिन कितनी बार ना विद्यार्थी कहता है गुड मॉर्निंग टीचर, गुड मॉर्निंग सर, और बहुत सारे टीचर एकदम चेहरे पर शक्ति रहेगा, बच्चे के साथ गुड मॉर्निंग नहीं करते, वो फीलिंग ऑफ रेस्पेक्ट एक्सचेंज कर रहा है और टीचर फीलिंग ऑफ रेस्पेक्ट एक्सचेंज नहीं कर रहा है। तो बच्चा दो बार देखता है, चार बार देखता है, दस बार देखता है, फिर वो भी उधर मुकर के चला जाता है।
क्योंकि भावों की पूर्णता नहीं हो पा रही है, फीलिंग्स फुलफिल नहीं हो पा रही है, तो बच्चा भी दुखी हो जाता है, टीचर से प्रॉपर इंटरेक्शन नहीं होता उसका। तो इस नाते दिस इज फुलफिल्ड बाय इंश्योरिंग, आपको इंश्योर करना पड़ेगा राइट अंडरस्टैंडिंग, अपने भीतर को समझदारी कर, भीतर मतलब सेल्फ में, अंडरस्टैंडिंग सेल्फ में होती है। कई बार आप कहते हैं कि दिमाग में सोच होती है, दिमाग जिसको आप कहते हैं उसकी मदद ली जाती है सोचने के लिए। यदि मुर्दे के पास दिमाग होता है चाहे तो मुर्दे का दिमाग भी सोच सकता है। अरे हम इस तंतु का इस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं से बाहर से संवेदना लेके इस सेल्फ में अपनी समझ का विकास करने के लिए। तो ये सेल्फ में समझदारी होती है, तो सेल्फ में समझदारी का विकास किया जाए। किसके बारे में समझदारी? राइट फीलिंग के बारे में और राइट थॉट के बारे में, यानी कि सही भाव और सही विचार, अपने भीतर सही भाव और सही विचार के विकास की तरफ प्रस्थान। सही विचार, ये दो महत्वपूर्ण चीजें हमको मिल गई, सही विचार और सही भाव, इसको इंश्योर करना जरूरी है। द राइट फीलिंग एंड राइट थॉट, इन्हीं दोनों को मिला के कहते हैं रिजोल्यूशन। सही भाव राइट, सही भाव यानी कि राइट फीलिंग, राइट थॉट, इन दोनों को मिला के कहा जाता है रिजोल्यूशन। रिजोल्यूशन यानी एक तरह का एग्रीमेंट, एक तरह का निर्णय, एक तरह की सहमति। ये जो रिजॉल्व किया आपने, ये जो रिजोल्यूशन है, इसको कहते हैं राइट फीलिंग। ऐसा कर पाना कि हमको राइट फीलिंग रखनी चाहिए और राइट थॉट रखने चाहिए, यही रिजोल्यूशन, यही समाधान है। तीसरी महत्वपूर्ण, चौथी महत्वपूर्ण बात है रिजोल्यूशन इन ऑल एस्पेक्ट ऑफ आवर लिविंग कॉल्स फॉर क्लैरिटी अबाउट दिस डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ आवर लिविंग। जब हम कहते हैं जीवन के, अब तो रिजोल्यूशन, अभी हमने थॉट और फीलिंग की बात की, विचार और भाव की बात की, विचार और भाव के स्तर पे जो सही भाव और सही विचार की बात की, अब ये जो रिजोल्यूशन है सही विचार और सही भाव की, इन ऑल एस्पेक्ट ऑफ आवर लिविंग, हमारे जीवन के सभी अर्थों में अगर इसको हम देखा जाए तो ये हमारी किस तरह की क्लैरिटी है। ये जीवन के जो डिफरेंट एस्पेक्ट हैं, जीवन को जीने के बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, ये उसके बारे में क्लैरिटी है। और सारे एस्पेक्ट क्या? अपने आप अपने स्वयं में जीना, क्योंकि स्वयं में कितनी बार द्वंद्व हो जाता है, आइदर आदमी कंडीशन में आप पहुंच जाते हैं कि ये सही है कि ये सही है। तो जब आपका सही रिजोल्यूशन होगा तो आप कभी डिलेमा की कंडीशन में नहीं रहोगे कि ये सही है कि ये सही है। राइट अंडरस्टैंडिंग आपको ऐसी समस्याओं से दूर लेके जाती है। फिर आप संबंध में, परिवार में कैसे जिए, इसके बारे में क्लैरिटी शुरू हो जाती है। समाज में कैसे जिए, इसके बारे में क्लैरिटी शुरू हो जाती है। नेचर के साथ कैसे जिए, इसके बारे में क्लैरिटी शुरू हो जाती है। रिजोल्यूशन हो जाता है। राइट फीलिंग को और राइट थॉट को आप अपने भीतर डेवलप कर पाते हैं राइट अंडरस्टैंडिंग के माध्यम से। तो अब चलिए, तो अब जब इतनी बात हमको समझ में आ जाती है, जब हमारी समझ विकसित हो गई, हमने कोई चीज रिजॉल्व कर लिया, तो हम अपना लक्ष्य क्या करेंगे? वी विल मेक सम टारगेट, एक प्रोग्राम बनाएंगे, एक कार्यक्रम बनाएंगे, एक लक्ष्य बनाएंगे। तो आइए थोड़ी सी उस टारगेट पे चर्चा करते हैं। लेट अस स्टार्ट ऑन द टारगेट आफ्टर अंडरस्टैंडिंग राइट फीलिंग एंड राइट थॉट अबाउट वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन लाइफ। Human target. मानवीय लक्ष्य नंबर एक, हम काम करेंगे अपने डिजायर पर। जो डिजायर हमारे भीतर पैदा हो रहा है, इच्छाएं पैदा हो रही है, पहले कि हम अपने डिजायर को डायग्नोज करें,
अपने डिजायर से इनैक्ट करें, उसको पहचानने की कोशिश करें। तो जब डिजायर पे हम काम करते हैं तो पता चलता है डिजायर बराबर कंटिन्यूअस हैप्पीनेस, यानी यहाँ तक कि आप कपड़ा भी खरीदने जाते हैं ना तो इसलिए कि आपको खुशी होती है कपड़ा खरीदने, कार खरीद के लाएंगे तो आपको खुशी होगी, तो यही खुशियों की जो कंटिन्यूटी है यही हमारी इच्छा है कि ऐसे ही हम हमेशा खुश बने रहें, निरंतर खुश, यानी कि सुख की निरंतरता। ठीक, ये दूसरी चीज क्या, एक तो डिजायर हो गई क्या कंटिन्यूअस हैप्पीनेस, अब कंटिन्यूअस हैप्पीनेस से डिजायर बना लिया तो अब कंटिन्यूअस हैप्पीनेस बराबर क्या होगा, कंटिन्यूअस हैप्पीनेस तब आएगी जब हमको राइट अंडरस्टैंडिंग होगी जिसकी चर्चा अभी हम कर रहे हैं, वी आर जस्ट डिस्कसिंग ऑन द प्रीवियस बोर्ड, वी आर डिस्कसिंग अबाउट राइट अंडरस्टैंडिंग, राइट अंडरस्टैंडिंग, राइट अंडरस्टैंडिंग मतलब ज्ञान, सही ज्ञान हो जाए हमको किसके बारे में, वी आर टॉकिंग अबाउट राइट फीलिंग, राइट फीलिंग, राइट हार्ट, ये ज्ञान हो जाए हमको, सही भाव संबंधों में, सही भाव हो अपने सेल्फ में, सही भाव हो और सही विचार, दो महत्वपूर्ण चीजें हमने स्वीकार किया, सही भाव और सही विचार, और इसी को हमने क्या कहा, ये सही भाव और सही विचार इसी को हमने कहा रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन यानी कि समाधान, ये समाधान है, सही भाव सही विचार अगर आ जाए तो हमको हमारे जीवन की सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा, सही भाव स्वयं के बारे में, अब पता चलता है कि आपको खाना खाना है गए शादीवादी में, हुआ क्या कि सही विचार तो ये है कि शरीर को जितनी आवश्यकता है वही खाना खाएं जो शरीर के लिए पोषक तत्व है, जाते ही वहां पे दुनिया भर की सुगंध आने शुरू हुई, अब ये क्या सुगंध हमारी क्या है, ये एक इंद्रिय है स्मेल, अब वो स्मेल हमको अच्छी लगी भोजन की, अब भोजन हमने बहुत ज्यादा कर लिया, अब सही विचार तो ये था कि भोजन उतना ही करें तो अपने शरीर को सही समझते हुए जिसको हमको हमारा शरीर डाइजेस्ट कर पाए, उतना तेल डाइजेस्ट कर ले, उतना मिर्च डाइजेस्ट कर ले, मसाले डाइजेस्ट कर ले और भोजन, लेकिन हमने अपने जीभ के टेस्ट के चक्कर में अपने इंद्रियों में फंस के, अपने स्मेल और टेस्ट की इंद्रिय में फंस के शरीर जितना कंज्यूम कर सकता था या सामान्य तौर पर शरीर को जितनी आवश्यकता थी उससे ज्यादा आपने खा लिया, अब आपने सही विचार को तो फॉलो किया नहीं कि शरीर के बारे में सही विचार क्या है, अब आपके शरीर की क्षमता है उस भोजन को पचाने के लिए कितना एसिड जनरेट करे हो, उसकी एक लिमिट है, हाँ ये फैक्ट्री तो है नहीं कि कितना उत्पादन कर देगी, और पता चला कि आपने जो भोजन किया है वो एक बार में जब एसिड उतना जनरेट करेगा तो उससे पचेगा नहीं, तो थोड़ी देर बाद आपको वजह पच के डाइजेस्ट होकर वो उसके निष्क्रमण की प्रक्रिया शुरू हो, वो आपको खट्टी टकार आने शुरू हो जाती, यानी पेट में ही पड़ा रहता, और फिर दोबारा जब उसका टाइम आएगा तब ना वो उतना एसिड बनाएगा और तब ना फिर उस खाने को भी पचाएगा, तो पता चलेगा एक टाइम खा के दो टाइम आप परेशान, और कुछ लोग थोड़ा समझदार होते हैं जिनको लगता है बड़े स्मार्ट हैं तो खूब मन से खा के करते हैं अरे घर जाके दवाई खा लेंगे, तो घर जाने के बाद एसिड जनरेट करने के लिए वो एक्स्ट्रा एडिशनल मेडिसिन लेते हैं, अतिरिक्त दवाएं लेते हैं, एंजाइम की गोलियां खाते हैं ताकि भोजन हमारा पच जाए, जबकि आपका शरीर तो आत्मनिर्भर है, उसको तो किसी एंजाइम की जरूरत थी ही नहीं, जो चीज आप एंजाइम से लेते हैं बॉडी उसको क्रिएट कर देती है, लेकिन आपने अपने शरीर के प्रति सही विचार और सही भाव का पालन, सही विचार का पालन नहीं किया, और न करने के कारण कई बार संभव है कि आप बीमार पड़ जाएं, फिर आपका शरीर आपके हिसाब से काम न करे, और आप जब बीमार पड़ेंगे तो क्या होंगे, तब आप होंगे दुखी, और आप चाहते क्या थे, आपका बेसिक ह्यूमन एस्पिरेशन क्या था, सुखी होना, और वो क्या गए दुखी, तो दुख क्यों आया, क्योंकि सही विचार का पालन नहीं किया, यानी कि भोजन के बारे में आपको सही समाधान नहीं था कि कितना भोजन करना है और कैसा भोजन करना है, मेरे शरीर की आवश्यकता क्या है, तो यही बात कि आप अपनी आवश्यकता को समझ जाइए, आवश्यकता को समझ जाइए बहुत सारी समस्या से आपका छुटकारा हो जाएगा। तो राइट फीलिंग,
अब ये जो कंटीन्यूअस हैप्पीनेस वाली फीलिंग है ना, ये जो कंटीन्यूअस हैप्पीनेस है, हैप्पीनेस ये कहाँ होती है? ये एक कंटीन्यूअस हैप्पीनेस एक फीलिंग है, या ये किसकी जरूरत है? दिस इज नीड ऑफ द सेल्फ, जो आपका आत्म है, आपका सेल्फ है, आई आपका आत्म, ये आत्म की जरूरत है। ये जो खुशी मिलती है आपके देह में, खुशी नहीं मिलती है, खुशी आपके आत्म में मिलती है, सेल्फ में मिलती है, जो आपका आई है, जिसको हम आई कहते हैं, जिसके रूप में आप अपने आप को पहचानते हैं, कहते हैं मैं। ये आपके मैं में खुशी मिलती है, सेल्फ में खुशी मिलती है, राइट अंडरस्टैंडिंग। और ये सब क्या है? ये जो अंडरस्टैंडिंग है ना, ये जो फीलिंग है, थॉट है, ये जो विचार है, भाव है, ये सब इसी सेल्फ के भीतर की ये सब गतिविधियां हैं, एक्टिविटीज हैं। ओवरऑल ये सब क्या है? गतिविधियां हैं, एक्टिविटीज हैं, सेल्फ, राइट फीलिंग और राइट थॉट, ये सेल्फ की एक्टिविटी है। थॉट और जो विचार और भाव है, ये सब सेल्फ की गतिविधियां हैं, वो ऐसी एक्टिविटी करता रहता है। पर हमने आपको जब कोर्स कंटेंट पढ़ाया था तो बताया था कि हम लोग सेल्फ की गतिविधियों पे भी काम करेंगे। दिस इज पार्ट ऑफ मॉड्यूल 1 कि सेल्फ की गतिविधियों पे काम किया जाए, राइट अंडरस्टैंडिंग और राइट फीलिंग को लेकर के। ठीक, तो इतनी बात हमने क्या बता रहे हैं आपको, एक तो बता दिया कंटिन्यूअस हैप्पीनेस को नीड ऑफ सेल्फ के रूप में, और राइट अंडरस्टैंडिंग और राइट फीलिंग को ये बता दिया आपको एक्टिविटीज इन द सेल्फ के रूप में। दो बातें अब कुछ और क्लैरिटीज हैं, क्लैरिटी हो जाती है तो महत्वपूर्ण बात छूट गई, दैट इज रिजोल्यूशन, समाधान। ये जो रिजोल्यूशन है, ये कैसे समाधान होगा, ये जो एक पॉइंट वर्ड है, ये रिजोल्यूशन है, यहां तक हम कैसे पहुंचेंगे इस रिजोल्यूशन तक। नाउ लेट अस डिस्कस ऑन दैट टॉपिक, दैट पॉइंट। लेट मी मेक सम स्पेस हियर। ये एक्चुअली ह्यूमन डिजायर है, ह्यूमन डिजायर, और ये क्या है, ये कंटीन्यूअस हैप्पीनेस है, सीडी, यानी कि कंटीन्यूअस हैप्पीनेस, ये ब्लॉक, ठीक, बराबर, ये बराबर है, इसको डिनोट करना है, ठीक। और ये इसको अब देखिए, जो तीसरा रिजोल्यूशन वाला पार्ट है ना, रिजोल्यूशन का क्या मतलब है समझे, रिजोल्यूशन का मतलब है क्या समझे, रिजोल्यूशन के मतलब स्पष्टता आती बन जाए, क्लैरिटी, क्लैरिटी आप किसके बारे में, क्लैरिटी, क्लैरिटी यानी क्या, स्पष्टता, स्पष्टता किसके बारे में बन जाए, पहला जो ये तीसरा पॉइंट है, तो 3.1 क्या है, एक रिजोल्यूशन हो जाए कि हमको हमारे सेल्फ में राइट अंडरस्टैंडिंग हो, राइट अंडरस्टैंडिंग। 3.2 क्या है, राइट अंडरस्टैंडिंग कैसे आएगी, ये आएगी विजडम से, विजडम से, विजडम यानी बुद्धि, ये है समझ, समझदार कौन होता है, जो बुद्धिमान होता है, तो विजडम यानी ये जो आपकी बुद्धि है, बुद्धि, ये बुद्धि की, बुद्धि किसमें, बुद्धि से आप क्या करते हैं, आप अपने मानव लक्ष्य को, जो ह्यूमन गोल था, इस मानव लक्ष्य की पहचान करते हैं अपने बुद्धि से, आइडेंटिफिकेशन ऑफ, आइडेंटिफिकेशन ऑफ ह्यूमन गोल, ह्यूमन गोल, आप मानव लक्ष्य की पहचान करिए, आइडेंटिफिकेशन ऑफ ह्यूमन गोल, ये इसके लिए विजडम की आवश्यकता होती है। अब आपने मानव लक्ष्य की पहचान कर लिया, अब लक्ष्य पहचानने के बाद क्या करना है, लक्ष्य को पाना है, कार्यक्रम बनाना है, तो उसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको अपनी पद्धति तय करनी पड़ेगी। तो उसके लिए जो तीसरा पॉइंट है, 3.3, ये है साधि ज्ञान की मदद लेंगे, क्योंकि सब किसी भी काम को करने का जो सबसे बेहतरीन तरीका किसके पास है, साइंस के पास है, साइंस किसी उसकी मेथड इतनी शानदार है कि वो किसी भी सच्चाई का पता लगा लेता है, बड़ा सिस्टमेटिक है, वेल ऑर्गेनाइज्ड है, विज्ञान का तरीका बड़ा व्यवस्थित है, उससे किसी अलग तरीके से
बड़े धैर्य भरोसेमंद तरीके से हम इसे लक्ष्य तक पहुंच पाते हैं। आज ज्ञान की जितनी भी विधाएं हैं वो तमाम विधाओं में जो खोज है, जो तलाश है, जो कुछ भी हमने पाया है वो वैज्ञानिक तरीके से ही पाया है। तो यहाँ भी जो हमारा हमने जिस लक्ष्य की पहचान की है उस लक्ष्य तक वैज्ञानिक तरीके से ही पहुँचेंगे। तो हम साइंस का इस्तेमाल करेंगे कि हाउ टू फुलफिल ह्यूमन गोल, इस लक्ष्य को कैसे पाए, हाउ टू फुलफिल ह्यूमन गोल, इस मानवीय लक्ष्य तक कैसे पहुंचा जाए। तो हम वैज्ञानिक तरीके से पहुंचेंगे, ठीक। अब वैज्ञानिक तरीके से पहुंचने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको इंटरेक्शन करना पड़ेगा, अंतःक्रिया किसके साथ, चाहे वो अपने सेल्फ में हम अपने आप से संवाद करें या रेस्ट ऑफ दिस रेस्ट ऑफ द एग्जिस्टेंस, इट मे बी माय फैमिली, माय सोसाइटी, ये पूरा नेचर, पशु पक्षी, किसी से आप इंटरेक्ट करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, उसको कहते हैं बिहेवियर करना, बिहेव करना। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा, बिहेवियर करना पड़ेगा, व्यवहार, बिहेवियर पे अपने काम करना पड़ेगा, व्यवहार पे। और ये व्यवहार किसके साथ, तो रेस्ट ऑफ द नेचर के साथ, शेष प्रकृति के साथ काम करते हैं, और जो शेष प्रकृति के साथ हम काम करते हैं उसी को कहा जाता है वर्क, उसी को कहा जाता है कार्य। तो वैज्ञानिक तरीके से कार्य करें, वैज्ञानिक तरीके से व्यवहार करें, इसी को कहते हैं पॉजिटिव बिहेवियर। कहते हैं ना टीचर पढ़ाता है, कहता है बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, डू पॉजिटिव बिहेवियर, डोंट वरी, बी पॉजिटिव, यही पॉजिटिविटी है। वैज्ञानिक तरीके से काम करना, वैज्ञानिक तरीके से जीना, सिस्टमेटिक तरीके से जीना, उस तरीके से जीना जैसा इस प्रकृति ने हमको बनाया है, यही पॉजिटिविटी है, यही सकारात्मकता है। तो हमारे कार्य और व्यवहार की सकारात्मकता, ठीक। जब वर्क करते हैं, वर्क करने जाते हैं तो हम क्या करते हैं, छठवें पॉइंट पे हम पार्टिसिपेट करते हैं, पार्टिसिपेशन विद लार्जर ऑर्डर, पार्टिसिपेशन, हम अब एक बड़े समाज के साथ, बड़ी व्यवस्था के साथ हम भागीदारी करते चलते हैं, तो पार्टिसिपेशन विद लार्जर ऑर्डर, लार्जर ऑर्डर, जो बड़ी व्यवस्था, ये बड़ी व्यवस्था किसकी है, ये बड़ी व्यवस्था समाज की व्यवस्था है, ये बड़ी व्यवस्था मनुष्यों की व्यवस्था है। तो इसका मतलब हम सातवें पॉइंट 3.7 पे हम अनडिवाइडेड अविभाजित मानव समाज, अनडिवाइडेड ह्यूमन सोसाइटी के साथ, ह्यूमन सोसाइटी के साथ, अखंड मानव समाज के साथ हम व्यवहार करते हैं, अपनी भागीदारी सुनिश्चित करते हैं। और इस भागीदारी के क्रम में हम क्या करते हैं, हम इस यूनिवर्सल ह्यूमन ऑर्डर, जो वैश्विक ह्यूमन ऑर्डर है, यूनिवर्सल ह्यूमन ऑर्डर है जो, उसके साथ हम व्यवहार करते हैं। और उसके साथ व्यवहार करने के लिए क्या बना है, बहुत सारी ह्यूमन ट्रेडिशंस बनी है, बहुत सारी परंपराएं हैं जो दूसरे से कैसे व्यवहार करना है हमको सिखाती हैं। तो हमको उन ह्यूमन ट्रेडिशंस में काम करना है, ह्यूमन ट्रेडिशंस के जो बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, बहुत सारे घटक हैं मानवीय परंपराओं के, उन मानवीय परंपराओं के घटकों को समझना होगा, जिस उन्हीं परंपराओं के माध्यम से मानवीय लक्ष्य की प्राप्ति हम समाज में करते हैं। तो ये तो ह्यूमन टारगेट का एक एस्पेक्ट था। आई थिंक टुडेज स्लॉट इज ओवर, टाइम इज ओवर राइट नाउ। इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस वंस अगेन अबाउट ह्यूमन टारगेट, सो दैट वी कैन एक्सप्लोर अबाउट द ह्यूमन एस्पायरेशन। थैंक यू वेरी मच, होप यू पीपल हैव अंडरस्टैंड ऑल अबाउट इट, whatever I have delivered you. Thank you very much.